हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर न्यू वीडियो। और आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं टिक्सिलिक्स सिरप की। तो ये जो है ये एक कफ सिरप है और इसको मैन्युफैक्चर करते हैं एबॉट फार्मास्यूटिकल्स वाले। और यहाँ पे ये जो मेडिसिन है ये आपको चेरी फ्लेवर में मिलेगी, चेरी फ्लेवर। और ये सूखी खांसी में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल मेडिसिन है। तो टिक्सिलिक्स सिरप जैसा कि आप देख सकते हैं 60 ml की ये बोतल है और एबॉट फार्मास्यूटिकल्स वाले इसको मैन्युफैक्चर करते हैं, जिसमें कि आपको दो तरीके के कॉम्पोजिशन देखने को मिलते हैं, जिसमें कि डेक्स्ट्रोमेफॉन हाइड्रोब्रोमाइड और क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, दो तरीके के कॉम्पोजिशन से मिलकर ये मेडिसिन बनी है। और इसके एमआरपी की बात कर लें तो ये आपको 102 रुपये की एमआरपी पे देखने को मिलेगी। और जैसा बताया मैंने, इट इज़ मैन्युफैक्चर्ड बाय एबॉट हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड। और इसका यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर की कंसल्ट अवश्य करें और ईज़िली आप इसे परचेज़ कर सकते हैं अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से। तो टिक्सिलिक्स सिरप जो है वो 102 रुपये की एमआरपी पे आती है, जैसा बताया मैंने। और खांसी अगर बच्चों में आ रही है, बच्चों को अगर खांसी है तो उस दौरान ये सिरप ले सकते हैं, डेक्स्ट्रोमोरफॉन हाइड्रोब्रोमाइड। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी बताएं कमेंट करके। और ऐसी ही वीडियो प्राप्त करने के लिए इस चैनल को करें सब्सक्राइब, क्योंकि इस पे जो है मेडिसिन से रिलेटेड मैं वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को करें लाइक और शेयर करें। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।